हेलो दोस्तों। आज हम बात करेंगे बड़ों की सर्दी जुकाम भगाने के कुछ घरेलू नुस्खे। सर्दी के दिन है, ठंडी के दिन है, तो सर्दी जुकाम तो हो जाता है। तो इसके कुछ घरेलू नुस्खे हैं जो कोई हमें साइड इफ़ेक्ट नहीं देते हैं, नहीं होता है साइड इफ़ेक्ट। और घरेलू नुस्खे करके हमें सर्दी जुकाम अच्छा हो जाता है घर में ही। तो ऐसे कुछ उपाय है जो हमारे बड़े बुजुर्ग पहले के ज़माने में करते थे। तो क्या है, एलोपैथी दवाई लेने के लिए हम जाएंगे, ज़्यादा हो जाएगा तो ये नुकसान भी करती है। तो कुछ ऐसे उपाय है जो थोड़ी सी सर्दी जुकाम होने पर आप करेंगे तो आपको ज़्यादा सर्दी जुकाम होगा भी नहीं और आपको दवाई लेने जाना भी नहीं पड़ेगा डॉक्टर के पास। तो ऐसे कुछ उपाय मैं बताती हूँ जो सिंपल सिंपल है, घर में ही कर सकते हैं। बड़ों के लिए, बच्चों के लिए नहीं। क्या है, 7 साल से ऊपर के बच्चों के लिए हाँ ये कर सकते हैं, लेकिन 7 साल के नीचे के बच्चों के लिए कुछ अलग उपाय होते हैं, क्योंकि उसकी गले की स्किन बहुत सॉफ्ट होती है। तो ये बड़ों के लिए है, 7 साल के ऊपर के लिए। तो सर्दी जुकाम होता है तो एक सिंपल पहले के ज़माने में लोग उपाय करते थे। कच्ची प्याज और भुने हुए चने खाते थे। दिन में 3 बार कच्ची प्याज और भुने हुए चने खाकर वो सर्दी जुकाम को भगा देते थे। तो एक यही उपाय है। और एक दूसरा उपाय ये है, ये पतंजलि का स्फटिका भस्म। ये भी घरेलू उपाय जैसा ही है। स्फटिका भस्म की पड़ी पतंजलि में मिलती है। ये है मेरे पास। ये है स्फटिका भस्म। तो ये स्फटिका भस्म की पड़ी, इसका उपाय मैं बताती हूँ। ये स्फटिका भस्म है, ये पतंजलि में मिलती है। इसकी कीमत बहुत कम होती है। ये आप हमेशा अपने घर में रखिए। ये स्फटिका भस्म है। ये इससे गर्म पानी में 2-3 चुटकी डालना है। आधा ग्लास गर्म पानी में, कांच का ग्लास लीजिएगा, कांच के ग्लास में लेना है। और कांच के ग्लास में ये 2-3 चुटकी डाल के इसके पहले तो 2-3 गरारे करके बाहर पानी निकाल दे गले से। 2-3 गरारे करके तो गला साफ हो जाएगा। मुंह में भी वो कुल्ला करके बाहर निकाल देना है। फिर जो पानी है बाद में जो बचा है वो आपको पी जाना है, वो आप पी जाओ। तो दिन में 2 बार ये उपाय करने से आपकी सर्दी जुकाम में फ़र्क पड़ेगा। अंदर जो इन्फेक्शन होता है गले में ये भी दूर होता है। और पेट में कुछ वो इन्फेक्शन होता है, इससे पेट भी अच्छा होता है। तो ये बहुत अच्छा उपाय है सर्दी जुकाम के लिए। दूसरा उपाय है, बताती हूँ मैं। आपको लेना है कच्ची अदरक का रस, 2 चम्मच लेना है। और इसके साथ मध लेना है। और फिर काली मिर्च पाउडर लेना है, आधा चम्मच। 1 चम्मच नींबू का रस लेना है। और इसके अंदर हल्दी पाउडर मिलाना है, आधा चम्मच। और तेजपत्ता पाउडर अभी डाले तो बहुत अच्छा है। और लौंग का पाउडर, आपको लौंग के पाउडर से तकलीफ नहीं होती है तो इसमें लौंग का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो ये सब मिलाकर आपको ऐसे धीरे धीरे कटोरी में मिलाकर ऐसे चाटना है, धीरे धीरे वो गले से नीचे उतरना चाहिए। ऐसा 2 बार करने से सर्दी जुकाम में फ़र्क पड़ता है। और तीसरा तीसरा एक उपाय है, आप दिन में 2-3 बार कच्ची अजवाइन खाना। कई लोग बोलते हैं सेक कर खाना, सेक कर खाना। ये भी उपाय
होगा, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस ये है कि मैं कच्ची अजवाइन खाती हूँ तो मेरा सर्दी जुकाम अच्छा हो जाता है। तो कच्ची अजवाइन 2-3 बार खाने से भी सर्दी जुकाम में बहुत फर्क पड़ता है। हल्दी वाला दूध तो है ही, सर्दी जुकाम में सब लोग लेते ही है। अजवाइन वाला पानी उबाल के पी सकते हैं या अजवाइन चबाकर खा सकते हैं। ये सब घरेलू उपाय है। तो आप बड़ों के लिए एलोपैथी दवाई से ये सर्दी जुकाम भगाने का उपाय ये बहुत अच्छा है। तो ये आप आराम से कर सकते हैं। आपको बाहर दवाई लेने जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको मेरी ये घरेलू उपाय की बात अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा। और मैं ऐसे ऐसे नुस्खे, घरेलू नुस्खे बताऊंगी वो जो मेरी दादी माँ करती थी। तो मैंने कुछ इसके बारे में बुक में पढ़ा भी है, तो ये मैं बताती रहूँगी। आपको अच्छा लगे तो मेरी चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब भी करना। थैंक यू।